एक छोटा सा प्यारा सा पप्पी इस पत्थर के पीछे फंस जाता है। जब यहाँ पर एक लड़की आती है तो वो लड़की इस प्यारे से पप्पी को देखकर यहाँ से जाने लगती है, लेकिन इस प्यारे से पप्पी की बिल्कुल भी मदद नहीं करती है। तभी यहाँ पर एक घमंडी लड़का आता है और इस प्यारे से पप्पी के साथ सेल्फी लेने लगता है, लेकिन ये घमंडी आदमी भी इस प्यारे से पप्पी की मदद नहीं करता है। तभी ये सब कुछ भला सा कुत्ता देख लेता है। फिर ये भला सा कुत्ता दौड़ के इस प्यारे से पप्पी के पास आ जाता है और इसे बाहर निकालने की कोशिश करने लगता है। दोस्तों, क्या ये भला सा कुत्ता इस प्यारे से पप्पी को बाहर निकाल पाएगा या नहीं, आप ये कमेंट करके जरूर बताना और इस वीडियो को भी लाइक जरूर से कर देना। फाइनली जैसे तैसे करके ये भला सा कुत्ता इस प्यारे से पप्पी को यहाँ से बाहर निकाल देता है, जिसकी वजह से इस छोटे से प्यारे से पप्पी की जान बच जाती है। दोस्तों, इस प्यारे से कुत्ते के लिए वीडियो को लाइक जरूर से कर देना।